चलो चलो यार रास्ता जाम हो गया। आज हम 10 दिन में काम करने जा रहे हैं, इतना बारिश हो रहा है हिमाचल में, लेकिन जहाँ जा रहे हैं वहाँ पर पूरा गिरा हुआ है, पहाड़ कट के गिर गया है रास्ते में। हम सोच रहे थे आज काम पर जाएंगे, लेकिन उधर भी गिरा हुआ था और इधर भी पूरा गिर गया है। कैसे जाएंगे काम पर? बड़ी मालवा पूरा आगे का पूरा जाने और नहीं जा पाएंगे हम काम पर, इधर से वापस चले जाएंगे। आप देख सकते हैं जगह। अरे यरवा अब चले जाओ, रुक ना रहे है बाकी में नहीं होला जी। बारिश में साला बहुत हालत खराब हो गया है रे। ओए पेड़ों थैले का लका हाँ यार उठाना लेते रहे हैं बूढ़ी को। अरे क्या कर रही काम पर हो तो डेंजरस हो रहे बुझा था मैं क्या पाऊंगी मन कर। कल मलिक फोन कैला रहे मलिक